ये जो कानों का पर्दा काम नहीं कर रहा है, कम सुनाई दे रहा है, दिमाग तक जो इसकी नस जा रही है उसका ब्लड फ्लो ऊपर तक ब्रेन तक नहीं जा रहा है और आप परेशान हैं, ठीक है ना। सुनाई कम दे रहा है और भी दिक्कत हो सकती है इससे। दिमाग ये जो कान की समस्या है ना, कई दिक्कत हो सकती है इससे, ब्रेन और भी कुछ हो सकता है, परेशानी बढ़ सकती है। इसके लिए मैं बता रही हूँ, देखिए डॉक्टर की सलाह तो बिल्कुल मानिए, आप डॉक्टर के पास ज़रूर जाइए, लेकिन मैं जो आपको बता रही हूँ वो भी साथ में करते रहिए, ठीक है ना। सबसे पहले तो गर्दन की नसों को आपको रिलैक्स करना है। कैसे करना है देखिए, 1 2 3 4। जब गर्दन इधर जाएगी तो आँख से उधर देखना है, इधर जाएगी तो इधर देखना है। इसको 10 बार करना है। अब करना है अप डाउन, 1 2 3 4। इसको भी 10 बार करना है, ठीक है। ये 2 एक्सरसाइज होंगी गर्दन की। अब आपको 3 तरह के भ्रामरी बता रही हूँ कैसे करना है। देखिए कान को पहले, ये जो ऊपर पर्दा है ना, ये कान को बंद कर लीजिए, ठीक है। मुंह को बंद करिए, आंखें बंद करिए। अब दूसरी तरह की भ्रामरी बता रही हूँ। एक हाथ से इसको टैपिंग करनी है, मुंह फुलाना है, तीसरी तरह की भ्रामरी जो हमारे कान, नाक, आँख सबके जॉइंट्स और ब्रेन को एक्टिव रखेगी, वो कैसे करना है। कानों को सख्ती से बंद करिए, और एक प्राणायाम जरूर करना है, अनुलोम विलोम प्राणायाम। कैसे करना है देखिए, सांस पूरा खींचना है ब्रह्मरंध्र तक, यहाँ तक, ठीक है। इसको करिए 100 बार, अनुलोम विलोम प्राणायाम को 100 बार। और तीसरे नंबर की जो भ्रामरी है उसको करना है 10 बार, 15 बार। और जो पहले 2 भ्रामरी बताई हैं वो 5-5 बार करनी है। करके देखिए, फ़ायदा बहुत मिलेगा। करिए, लेकिन डॉक्टर के पास भी जाना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।